तो काव्या को मिले हैं बर्थडे पर बहुत सारे गिफ्ट और सबसे पहले काव्या को बर्थडे पर मिली है ये राधा कृष्ण की फ्रेम जो कि काव्या को बहुत ही ज़्यादा पसंद आई। उसके बाद बहुत सारे ज्वेलरी बॉक्सेस। ये काव्या के नानी ने काव्या को दी है गोल्ड की रिंग और काव्या के पापा ने दी है काव्या को प्यारी सी गोल्ड की चेन। काव्या को भी ये चेन बहुत ही ज़्यादा पसंद आई। उसके बाद काव्या को मिली है नमस्कार औरंगाबाद की फ्रेम जो कि बहुत ही ज़्यादा प्यारी थी। अगर आपको भी बिंदास काव्या पसंद है तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए।